36 दिन हो गए, लेकिन यहाँ से चंद कदमों पर जो है मोदी साहब का पूरा काफिला बैठा है, कुनबा रहता है। लेकिन आज तक क्या उनके कानों तक हमारी आवाज़ नहीं पहुँची है? क्या उनके कानों तक हमारी आवाज़ नहीं पहुँची है? यानी कि सरकार को कम से कम ये बेचारे सैनिक जो सीमाओं के रणबांकुरे हैं, सीमाओं के प्रहरी हैं, शहादत देने वाले हैं, देश के वतन के रखवाले हैं, क्या उनकी बात भी नहीं सुनने के लिए उनके पास समय है? आज बहुत ही दुखी मन से कहना पड़ता है, इस सरकार का जो अहंकार है वो सिर चढ़ के बोल रहे हैं। मोदी साहब मत भूलिए, यही सैनिक हैं। 2014 में 5 लाख सैनिकों ने शिरकत की थी रेवाड़ी की रैली के अंदर, तभी जाकर के आप दिल्ली के सिंहासन पर बैठे हैं। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, आपने हमको ये मौका दिया अपनी बात पूरे देश तक पहुंचाने का। बेटा बहुत ही दुखी मन से कहना पड़ता है, लगभग 36 दिन हो गए, लेकिन यहाँ से चंद कदमों पर जो है मोदी साहब का पूरा काफिला बैठा है, कुनबा रहता है। लेकिन आज तक क्या उनके कानों तक हमारी आवाज़ नहीं पहुँची है? हम कितनी जो है ना करुणामयी आवाज़ के साथ रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन बहुत ही दुर्भाग्य से कहना पड़ता है कि आज तक कोई उनका नुमाइंदा यहाँ पर कोई हमारी सुध बुध लेने नहीं आया। ये इतना मतलब क्या दर्शाता है? ये उनका अहंकार दर्शाता है। आज रावण का भी अहंकार उससे नीचे रह गया। यानी कि सरकार को कम से कम ये बेचारे सैनिक जो सीमाओं के रणबांकुरे हैं, सीमाओं के प्रहरी हैं, शहादत देने वाले हैं, देश के वतन के रखवाले हैं, क्या उनकी बात भी नहीं सुनने के लिए उनके पास समय है? अरे किसी छोटे मोटे नेता को भेज देते, किसी रिप्रेजेंटेटिव को भेज देते। आज बहुत ही दुखी मन से कहना पड़ता है, इस सरकार का जो अहंकार है वो सिर चढ़ के बोल रहे हैं। उन्होंने 36 दिन से ये नहीं समझा है, उनके दिल में ये नहीं आई कि फौजी हैं, चलो 1 मिनट के लिए किसी को भेज ही देते हैं। ये अहंकार बोलता है। मोदी साहब मत भूलिए, यही सैनिक हैं। 2014 में 5 लाख सैनिकों ने शिरकत की थी रेवाड़ी की रैली के अंदर, तभी जाकर के आप दिल्ली के सिंहासन पर बैठे हैं। मत भूलिए इन सैनिकों का जो आप पर किया हुआ उपकार है। इन्हीं सैनिकों के कारण आप देश के सिंहासन पर बैठे मोदी साहब, और आप खाली दिखावा करते हैं। दिवाली मनाने के लिए ये वाली जैकेट पहन लेते हैं, टोपी पहन लेते हैं, काला चश्मा लगा लेते हैं, और जाकर के कहीं सियाचिन ग्लेशियर में 10 मिनट के लिए वहाँ पर आराम से बैठ के आ जाते हैं। ऐसा करने से आप सैनिकों के हितैषी नहीं हो सकते, खाली आप दिखावा करते हैं। आपने जो 1 रैंक 1 पेंशन का 2nd रिवीजन का जो आपने दिया, क्या आपके वहाँ पर जो नुमाइंदे बैठे थे, जिन्होंने सैंक्शनिंग अथॉरिटी थी, जो फाइनल अथॉरिटी थी, उसको साइन करने वाले, क्या उनको दिमाग नहीं दे रखा? क्या वो गधे बिठा रखे थे? उनको देखना तो चाहिए था क्या जो सैनिकों में और अधिकारियों में जो डिस्पैरिटी हुई है, जो भेदभाव हुआ है, सैनिकों को सिंगल पैसे का भी प्रॉफिट नहीं है। क्या है ये? हमारे अधिकारियों को जो उन्होंने 8-8, 10-10, 12-12 हज़ार का जो पर मंथ उनका हाइक हुआ पेंशन। तो मैं तो ये कहता हूँ कि आपको विचार करना चाहिए। आपके अंदर जरा सा भी इंसानियत है और जरा सी भी आपके अंदर देशभक्ति है। आप खाली अगर देशभक्ति का, राष्ट्रवाद का बात करते हैं तो कहीं न कहीं हमें मतलब ये महसूस होता है कि आप झूठ बोल रहे हैं। जो आज़ादी का अमृत महोत्सव की बात करती है, लेकिन अभी भी कहीं गुलामी नजर आ रही है सैनिकों की। देखो जी, अमृत महोत्सव है देश के नेताओं के लिए। आज अगर कहें तो देश की 75 साल से ये अमृत महोत्सव तो मना रहे हैं, लेकिन आज भी सरकारी आंकड़े, मैं नहीं कह रहा, सरकारी आंकड़े हैं इनके कि हम 80 करोड़ जनता को 5 किलो सरकारी दाल चावल दे रहे हैं, ये कह रहे हैं ना, और उसका ये पैसा भी फायदा भी ले रहे हैं, उसका दिखा करके उनको राशन पानी बांट करके फ़ायदा भी ले रही है सरकार। यानी कि इन्हीं का आंकड़ा है, सरकारी आंकड़ा है। 80 करोड़ जनता आज भी यदि सरकारी चावल पर निर्भर है, तो फिर ये अमृत महोत्सव किस मुंह से मनाते हैं, किस मानसिकता से मनाते हैं? चुल्लू भर पानी हो तो डूब के मर जाना चाहिए अमृत महोत्सव मनाने वालों। अरे 75 करोड़ 80 करोड़ देश की तादाद भुखमरी पर निर्भर है, भुखमरी है देश में, सरकारी चावल ना मिले तो भूखे मरें, और आप अमृत महोत्सव मनाते हैं। वो आपके लिए होगा, देश के नेताओं के लिए होगा, आम पब्लिक के लिए नहीं है। आज छोटा व्यापारी परेशान है, किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, विद्यार्थी परेशान है, और आज देश का जवान परेशान है। इस देश का धरती पुत्र किसान धरती का सीना चीर के अन्न पैदा करता है। आज वो MSP के लिए जो है दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। बार बार किसान नेताओं को जो है अपना आंदोलन करना पड़ रहा है। हम भी उन्हीं के बेटे हैं। किसान और जवान एक सिक्के के 2 पहलू हैं, और आज यहाँ पर जवान भी यहाँ पर बैठा है। यानी कि इस देश के अंदर जवान और किसान दोनों ही परेशान हैं। लाल बहादुर शास्त्री जी का नारा था, जय जवान जय किसान। ये जय जवान जय किसान तो तब स्थापित होगा ना, तब जो है
ये प्रफुल्लित होगा जब जवान भी खुश होगा और किसान भी खुश होगा, तब जाकर के प्रफुल्लित होगा। लेकिन ये नारा बेचारे उन प्रधानमंत्री की आत्मा रो रही होगी कि क्या मैंने नारा दिया था। आने वाली सरकारें, मैं उस प्रधानमंत्री को भी सलाम करता हूँ, लाल बहादुर शास्त्री जैसे, जिन्होंने वाकई इस देश के लिए बहुत कुछ किया। लेकिन दुर्भाग्य से कहना पड़ता है आज व्यापारी किस्म के लोग आगे हैं, देश की सिंहासन पर बैठ गए। देश की राजनीति एक व्यापार नहीं है, देश की राजनीति समाज सेवा है। पहले के वक्त में जो नेता होते थे, मैं सलाम करता हूं लोगों को जिन्होंने वाकई समाज सेवा की है। लेकिन आज दुर्भाग्य से कहना पड़ता है जितने भी नेता हैं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, सब के सब नेता सिर्फ पैसा कमाने के हवस से आता है। 10 करोड़ चुनाव में लगाएगा, 1000 करोड़ कमाएगा, उसका टारगेट सिर्फ पैसा कमाने का होता है। जनता की शुद्ध बुद्ध कहाँ से लेगा साहब? तो ये सैनिकों की शुद्ध बुद्ध कहाँ से लेंगे? इसलिए मेरी विनती है कि भाइयों जागना है, सैनिकों के साथ आप सभी का आह्वान है। 3 तारीख को हम लोगों ने एक महाकाल दी है, महाकाल दिया है पूरे देश में। जितने भी सैनिक हैं पूरे देश के अंदर, ज़िले के अंदर, गांव के अंदर, 3 अप्रैल को 2023 को हम इकट्ठे होकर के अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब को ज्ञापन सौंपें। ज्ञापन की जो है कॉपी उन्होंने लिंक दे रखा है, सबका सैनिक संघर्ष कमेटी का जो यहाँ पर धरना अगुवाई कर रहे हैं, तो उसके माध्यम से लिंक भेज दिया गया है। लिंक को डाउनलोड करें, डाउनलोड करके जो भी उसका प्रिंट आउट लेकर के और डीएम साहब को आप सौंपें। पूरे हिंदुस्तान से अपील है, एक हिंदुस्तान का ऐतिहासिक मूवमेंट होना चाहिए कि पूरे हिंदुस्तान का सैनिक जाग चुका है। अगर 3 तारीख के बाद में भी सरकार नहीं चेती, नहीं जागी और यहाँ आकर के नहीं बात की, तो अगला जो हमारा स्टेप होगा, अगला स्टेप फिर मत कहना मोदी साहब कि आप लोगों ने क्या निर्णय ले लिया। वो इतना ज़बरदस्त स्टेप होगा कि 24 में इनको जो है वेंटिलेटर पर जाना पड़ेगा। सीधी बात है, 24 में इस सरकार को वेंटिलेटर पर जाना पड़ेगा। एक फौजी, एक संत रूपी जो आत्मा होती है, सीमाओं पर खड़े होकर तपस्या करती पूरी जवानी, वो एक संत रूपी सैनिक अपनी आत्मा की आवाज़ बोल रहे हैं। पर वो तो कहते हैं सैनिकों के साथ उन्हें सशक्त कर रहे हैं, उसी तरह वो आरोपी जैसे मुद्दों पर बात नहीं करते। साहब झूठ बोलने में क्या जाता है? देश की जो मेन स्ट्रीम मीडिया वो बिक चुकी है, उसने तो अपनी गरिमा खो दिया है। मीडिया ही एक ऐसा स्तंभ होता था जो सरकार की अच्छे कामों की सराहना करता था और बुरे कामों से रोकता था, तानाशाही से जाने से रोकता था। लेकिन आज जो हमारी सरकारें हैं वो तानाशाही हो चुकी हैं और किस प्रकार के जो निर्णय ले रहे हैं आप खुद देख रहे हैं। मुझे ज़्यादा कहने की आवश्यकता नहीं है, आप सब खुद समझदार है। पूरा देश जाग चुका है, अब पहले वाला वक्त नहीं रहा, अब मूर्ख बनने वाली जनता नहीं रही, जनता जाग चुकी है। और आने वाला वक्त बहुत भारी पड़ेगा नेताओं पर। जो लंका में हाल हुआ वही यहाँ पर भी हो सकता है। या तो नेताओं जाग जाओ, ये फौजी आदमी जगा रहे हैं, या तो जाग जाइए। हमारा काम है, हम चौकीदार हैं, असली चौकीदार हम हैं देश के, नकली नहीं है। असली चौकीदार कौन है? फौजी है, सीमाओं का चौकीदारा करता है हम हैं। और चौकीदार का काम होता है जगाना। बाहरी ताकतों से तो हम देश को बचा रहे हैं, लेकिन जो अंदर के जो काले अंग्रेज बैठे हुए सिंहासनों पर, वो व्यापार करना बंद करें, सेवा करें। अन्यथा फिर जो है या तो बेटा पिंजरा खाली करो या पट्टू पढ़ो, ये चीज़ भी हो सकती है।